So now moving on, we're starting with our first speaker for the evening. Ladies and gentlemen, our first speaker today is a politician turned social activist who has recently launched his book, Up and Down, which has been a bestseller. Mr. Mayank Gandhi, an activist wedded to the idea of a better India, a statesman and deeply committed person, Mayank Gandhi is a rare combination of a man who thinks on his feet while feeling with his heart. No stranger to the needs of the country, he has been associated with working towards the upliftment of the underprivileged and the growth of the country in projects that benefit the human breed. There are three key buttons in national life that can lead to transformation: politics, economy, and thought process. So let's call upon the stage Mr. Mayank Gandhi, who will be presenting his talk on Introspection Agenda 2018. Can we have a big round of applause for Mr. Mayank Gandhi, please? Can we please have the AV? Okay, just a moment. I would request the technical team to help us out with the remote for the presentation. Can we please have the remote? Namaste. Khana wagere ho gaya na? Namaste. नहीं अभी नहीं हुआ खाना यहाँ नमस्ते. जनरली मैंने कभी इस सब्जेक्ट के ऊपर बात की नहीं है. ये मुझे लग रहा है सत्य ब्रह्मा का डोमेन है कि पॉलिटिक्स के ऊपर सारी बातें करना. मैं जनरली कोई भी जो काम करता हूँ उसके बारे में ही बात करता हूँ, लेकिन आज मैं जनरल बात करूँगा तो आई मे बी नॉट सो फोकस्ड. तो प्लीज़ एक्सक्यूज मी, पहली बार बोल रहा हूँ. तो आई वॉज गिवन अ सब्जेक्ट कॉल्ड इंट्रोस्पेक्शन इन द पोलिटिकल स्पेक्ट्रम. सो आई जस्ट थॉट लेट्स इंट्रोस्पेक्ट. सो लेट्स लुक एट द की इंडिकेटर दैट हैपन्ड फ्रॉम द टाइम वी गॉट इंडिपेंडेंस. लिटरेसी ग्रू फ्रॉम 12% in 1947 to 74%. Kidhar point karte hain. Ha. Most importantly, life expectancy went from 35 to 70%. And it was earlier only agriculture income, but now there is, the economy is run by all three sectors: agriculture, manufacturing and service. इसको किधर पॉइंट करते हैं? ओके. एंड इंडिया फ्रॉम बीइंग अ वेरी अंडर डेवलप्ड कंट्री, रिमेंबर इंडिया एट 1000 years बैक वॉज वन ऑफ द मोस्ट पावरफुल कंट्रीज. 33% ऑफ द इकोनॉमी वॉज विद इंडिया, अनदर 33% वॉज विद चाइना, एंड द रेस्ट ऑफ द वर्ल्ड वर अराउंड 33%. बट वी हैव बीन इन्वेडेड एंड इन्वेडेड एंड इन्वेडेड, और एवरी
invader who had come to this country did not come to do service to country. They came to loot this nation. And everyone has looted this nation till we had become an underdeveloped nation. And after independence, we grew. And we grew to a stage where now we are one of the powerful countries of this world. But I still believe that the performance is far less than our potential. I was very fond of saying one thing which Arvind Kejriwal also picked up. Now, we are a first-class nation with a third-class government. And that's true. Our potential is far higher than where we have developed. And the development has happened not due to politics, but in spite of politics. Mujhe abhi bhi yaad hai, ek debate mein dekh raha tha. Mujhe lag raha hai 70s mein ya, nahi 70 to nahi hoga. Early 2000 mein tha. That time government decided ki we have to have computerization, we need to support increase of information technology. So the government said that let's support hardware manufacturing. Software will take care of itself. तब वो हार्डवेयर वाले ने आके कहा गवर्नमेंट को कि अगर आप चाह रहे हो कि हार्डवेयर बढ़े तो प्लीज स्टॉप सपोर्टिंग इट. सो इन अ वे वी आर ग्रोइंग नॉट बिकॉज ऑफ पॉलिटिक्स बट इन स्पाइट ऑफ पॉलिटिक्स. सो जस्ट लेट्स, सो वी हैव जस्ट गॉट एन ओवरव्यू अबाउट हाउ द पास्ट हैज बीन. सत्या प्रायर टू मी हैज शोन सम ब्यूटिफुल स्लाइड. 7.2% ग्रोथ, फास्टेस्ट ग्रोइंग कंट्री इन द वर्ल्ड. But having said that, let us remember कि वो हाथी मर जाता है तो भी गधे से ऊंचा होता है. तो अगर हम 7.2 कर रहे हैं तो हमारा बेसलाइन क्या है? हमारा बेसलाइन इज 138 इन 188 कंट्रीज. तो अगर हम बेसलाइन $7,200 है तो उसके ऊपर 7% करते हैं. और स्कैंडिनेवियन कंट्रीज जिसका बेसलाइन $55,000 है उसके ऊपर 1% भी करता है तो हमसे ज्यादा वो ग्रो कर रहा है. तो इसको एकदम 7.2 देख के लेट अस नॉट गेट टू हैप्पी बिकॉज इन रियल टर्म्स इट्स नॉट रियल अ बिग अमाउंट. बट फाइनली व्हाट वी हैव टू डू इज वी हैव टू लुक एट हाउ द कंट्री नॉट जस्ट इकोनॉमिकली बिकॉज एनी ग्रोथ विल बी डिपेंडेंट ऑन इट्स पॉलिटिकल सिस्टम एंड वी आर अ डेमोक्रेसी. And as I am very fond of saying, the only solution to bad democracy is more democracy. हम कहते हैं नहीं नहीं कैपिटलिज्म ले आओ. नहीं, बहुत ईजी है बोलना कि डिक्टेटर लेके आओ. एक कंट्री मुझे दिखाओ जिसमें डिक्टेटर आने से उसका कुछ भी बेनिफिट हुआ है. कंट्रीज गो डाउन 50 years, 100 years इफ यू एवर हैव अ डिक्टेटर. द ओनली प्रॉब्लम, द ओनली सोल्यूशन टू माई माइंड for a bad democracy is to have still more democracy, to empower people, to take away the rights of the elected representatives and give it to the people. The more you trust your people, the more you trust their judgment, the better the country is going to become. And as in every developing country, मैं कोई इंडिया को ये नहीं कह रहा हूं कि हमारे यहां बहुत जबरदस्त करप्शन है, हमारे यहां पावर स्ट्रगल है. कोई भी गरीब कंट्री में यही होगा. और उसके चलते हमारे जो पिलर्स हैं डेमोक्रेसी के वो करोड़ हो गए हैं. और अगर मुझे आज कोई पूछे कि जो पिलर्स हैं उसमें हुआ था जिसने देश को ज्यादा से ज्यादा लूटा है, विच आर द इंस्टीट्यूशन विच हैव नॉट डन जस्टिस टू दिस कंट्री, आई वुड से द नंबर वन विलन ऑफ दिस कंट्री इज जुडिशियरी. Completely unaccountable, slow, cumbersome. But because the other arms of government are not functioning, more and more responsibility is falling on the judiciary to give judgment. Judiciary ka kya kaam hai ki Ayodhya mein temple banega ki masjid banega? Because executive does not take a decision, that judiciary has to step in. ऐसा क्या जरूरी है कि सुप्रीम कोर्ट को बोलना पड़ता है कि एलजी के पास क्या पावर है और आम आदमी पार्टी के पास क्या पावर है?
So everything is finally falling in the lap of the judiciary because the executive refuses to take decisions. कोई भी sensitive subject होता है तो वो करते नहीं है. अभी आपने देखा था चीफ जस्टिस के अगेंस्ट बाकी के प्रेस कॉन्फ्रेंस, फर्स्ट टाइम इन द हिस्ट्री ऑफ दिस कंट्री. सो द होल जुडिशरी विच इज सपोज टू बी इंडिपेंडेंट इज नाउ गेटिंग स्लोली पोलिटिसाइज्ड. एंड द वर्स्ट थिंग अबाउट जुडिशरी इज देर इज एब्सोल्युटली नो अकाउंटेबिलिटी. आप कुछ भी कर लो, कोई आपको जवाब दे ही नहीं है, आपको कोई अकाउंटेबिलिटी नहीं. और जो सबसे नेक्स्ट वर्ड मेरा जो है वो हीरोगिरी है. जुडिशरी ऐसे ऐसे कमेंट्स देती है, इट विल नॉट गिव इन इज जजमेंट, पर जब प्रेस बैठी है और वो ऐसे ऐसे इसको गाली देगी, उसको गाली देगी, दिस इज लाइक दिस, इट डज नॉट हैव द गट्स टू पुट इट इन द जजमेंट बिकॉज यू वॉन्ट टू लुक नाइस इन द नेक्स्ट डेज न्यूज पेपर. And you have the power to say whatever you want when you are sitting in this seat. आप बताइए, judiciary by principle is accessible to every individual in this country. 99.9% of this country cannot approach the Supreme Court क्योंकि Supreme Court के lawyer के पास per hearing 2 lakh rupees से कम में कोई नहीं आएगा. क्या गरीब आदमी जा सकते हैं सुप्रीम कोर्ट? थियोरिटिकली आप कितना भी बोल दो सुप्रीम कोर्ट जुडिशरी इज इंडिपेंडेंट, बट इट्स सो एक्सपेंसिव, इट इज आउट ऑफ रीच ऑफ नॉर्मल इंडियन. और लोअर कोर्ट्स के जितना करप्शन शायद कहीं नहीं होगा. हाई कोर्ट में, सुप्रीम कोर्ट में अभी भी कम है, लेकिन आप बेंच में जाइए. हमारे एक फ्रेंड भी आए हुए हैं इलाहाबाद से कोर्ट से, उनको भी आप पूछ सकते हैं बाद में. सारा सेटिंग है, ये जज है तो इसके साथ कौन सा लॉयर है, वो लॉयर के साथ जाके आप सेटिंग कीजिए. आई हैव फेस सो मच करप्शन इन द लोअर लेवल. सारे पैसे से पूरा जुडिशरी चलता है, इतना भी थोड़ा एग्जाजरेशन हो सकता है, बट दिस इज द रियल सिचुएशन ऑफ जुडिशरी. एंड द नेक्स्ट विलन ऑफ डेमोक्रेसी आई थिंक इज मीडिया, अगेन एंड कंप्लीटली अनअकाउंटेबल. और अभी जो मीडिया हो गया है ये तो एक स्लैंगिंग और शाउटिंग मैच हो गया है. पहले मैं रोज टीवी पे जाता था, अब मुझे कोई भी फोन करता है, अर्नब गोस्वामी करे या कोई भी करे, मैं एक ही बात कहता हूं, भैया कोई गलती हो गई तो माफ कर दो, लेकिन मैं टीवी चैनल के ऊपर अब नहीं आ सकता क्योंकि अब डिबेट बचा नहीं है, सिर्फ चिल्लाना बचा है, स्लैंगिंग एंड शाउटिंग, डिन ओवर सब्सटेंस. और फिर सुबह जल्दी उठ के मैं बीबीसी लगाता हूँ और सीएनएन लगाता हूँ और वहाँ का क्वालिटी ऑफ डिबेट देखता हूँ. और रात को अभी तो मैं देख ही नहीं पा रहा हूँ टीवी चैनल न्यूज़, मेरी कैपेबिलिटी के बाहर चले गए हैं. आई जस्ट कांट सी 16 पीपल सिटिंग ऑन अ चैनल एंड शाउटिंग अगेंस्ट ईच अदर. इट्स अ कंप्लीट, दिस इज नॉट वॉट मीडिया इज सपोज टू बी. यू आर सपोज टू बी द वॉच डॉग ऑफ डेमोक्रेसी, एंड वॉट इज नाउ हैपन्ड इज इट इज कंप्लीटली पोलिटिसाइज्ड. रिपब्लिक टीवी बीजेपी, एनडीटीवी अगेंस्ट बीजेपी, न्यू टाइम्स नाउ बीजेपी. यानी ये मीडिया के अंदर भी आप बैठ के बोल दोगे बीजेपी है, नॉन बीजेपी है, कम्युनिस्ट है या कांग्रेस है. तो आई थिंक समवेयर दे हैव लॉस्ट द रीजन ऑफ एग्जिस्टेंस. अभी तो खाली एंटरटेनमेंट है और वो पाकिस्तान से 2-3 जन को लेके आते और रोज सुबह शाम उसको इतना मारते हैं ना, कुछ 70,000 पर शो देते हैं पाकिस्तान वाले को मार खाने के लिए. वो आते हैं 2-4 जनरल बनरल और उसको सब मिलके उसको पीटते हैं. और क्रेडिबिलिटी एज आई सेड फॉर मेंटेनिंग डेमोक्रेसी इज नो मोर. द थर्ड विलन ऑफ डेमोक्रेसी इज ब्यूरोक्रेसी. ये तो आप सबने फेस कर दिया होगा, करप्शन, अनअकाउंटेबल, एंड द बिगेस्ट थिंग इज एरोगेंस. ये पॉलिटिशियन तो आए अभी निकल जाएंगे, मेरे सिवा तो कुछ होने नहीं वाला. और वो जो एरोगेंस है विच कन्वर्ट्स इनटू करप्शन, इनटू सो मेनी थिंग्स, पॉलिटिसाइज्ड एंड रेड टेप इज एंड बाउंड. आई बिलीव एंड आई एम गोइंग टू बी द ओनली पर्सन इन दिस रूम हु बिलीव्स दिस, दैट पॉलिटिशियंस आर प्रोबेबली वन ऑफ द बेटर ब्रीड्स ऑफ दिस कंट्री. वो 5 साल में हाथ में तो आते हैं,
और उनको लोगों के पास वोट लेना है तो वो उनको लोगों का काम भी करना पड़ता है। मैं इसमें थोड़ा ज्यादा बोलूंगा। और मैं देखता हूं, मैं बहुत पॉलिटिशियंस के साथ हूं, पॉलिटिशियंस से ज्यादा काम कोई नहीं करता है। वो सुबह 8 बजे से रात को 1 बजे तक काम करता है, लेकिन उसको क्या है कि नेक्स्ट टाइम जीतना है। कभी मुझे लगता है पॉलिटिशियंस आर विक्टिम्स ऑफ अ विशियस साइकिल। दिस विशियस साइकिल इज सच कि हमारे इलेक्टोरल सिस्टम में कोई 10 करोड़ रुपए के बिना इलेक्शन जीत नहीं सकता, जिसके अंदर 70 लाख रुपए ऐसे हैं जो व्हाइट के हैं और 9.25 करोड़ ऐसे हैं जो ब्लैक के पैसे हैं। तो अगर मैं जीत के आता हूं तो मुझे तो नेक्स्ट इलेक्शन जीतना है ना, तो 9.25 करोड़ मेरे पास नहीं होंगे तो मेरे पास जीतने का कोई चांस नहीं। मेरे पास 20 करोड़ होंगे तो मैं जीतूंगा यह गारंटी नहीं है, लेकिन मेरे पास 10 करोड़ नहीं होंगे तो मैं नहीं जीतूंगा यह श्योर है। अब वो 9.25 करोड़ रुपए लेने के लिए उसको क्या करना पड़ेगा, बिल्डर से, इंडस्ट्रियलिस्ट से, यहां वहां सब कुछ उसको पैसे बनाने पड़ेंगे कि 5 साल के बाद मेरा चुनाव होने वाला है, बिना पैसे तो मैं कर नहीं पाऊंगा, मुझे ये कास्ट का ग्रुप है, क्योंकि मैं एक एक वोटर को तो कर नहीं सकता हूं, मिडिल क्लास से बात करने का कोई फायदा नहीं, मिडिल क्लास तो वोट ही करने नहीं आती। तो तुमको वो जो गरीब ग्रुप है उसको पकड़ना पड़ेगा, उसमें कॉम्युनल बात करके एक हिंदू को पकड़ लो, मुस्लिम को पकड़ लो, फिर एक धनगर समाज को पकड़ो, एक दलित को पकड़ लो, ऐसे ग्रुप्स पकड़ने पड़ते हैं, इंडिविजुअल पकड़ नहीं सकते। तो ग्रुप का जो लीडर होता है वो भी मोस्ट ऑफ द टाइम तो क्रिमिनल होता है। तो आप वैसे लोगों को आपको एंटरटेन करना ही पड़ता है, आपके पास रास्ता ही नहीं है। अरुण गावली था, गैंगस्टर था, तो अरुण गावली जब आता था तो पुलिस उसके पीछे थी उसको अरेस्ट करने के लिए, लेकिन पॉलिटिशियंस उसको बोलते थे कि तू हमको कितना वोट लाके देता है, तो वो क्या बोल रहा था, मुझे पर वोट इतने रुपये चाहिए। उसका पूरा साम्राज्य पैसे के ऊपर चलता था, मैं इतने वोट लाके दूंगा, मुझे इतने पैसे दीजिए। फिर अरुण गावली ने सोचा, मैं पागल हूं क्या इनके लिए वोट लाके दूं, मैं खुद ही खड़ा रह जाता हूं। वो खुद ही खड़ा रह गया और वो एमएलए बन गया। तो जो पुलिस उसके पीछे दौड़ रही थी अब उसको सैल्यूट करती है। तो ये पूरा क्रिमिनलाइजेशन हो रहा है पॉलिटिक्स का। और मैं हमेशा कहता हूं कि ऑक्सीमोरॉन मींस, आई होप यू नो, ऑक्सीमोरॉन इज टू वर्ड्स विच आर कॉन्ट्ररी टू ईच अदर। जैसे मैं बोलता हूं आई एम हैप्पीली मैरिड, सो आई कैन बी हैप्पी और आई कैन बी मैरिड, कैन नॉट बी बोथ। उस तरह एक ऑक्सीमोरॉन है ऑनेस्ट पॉलिटिशियन। यू कैन आइदर बी ऑनेस्ट और यू कैन बी अ पॉलिटिशियन। तो आई हैव अ डेफिनेशन फॉर ऑनेस्ट पॉलिटिशियन। एक अरविंद केजरीवाल होगा, वो इंडस्ट्रियलिस्ट के पास से 1 करोड़ रुपया लेगा, जिसने सुशील गुप्ता से 50 लाख रुपए लिए, वो पैसे उसने सारे पार्टी को दे दिए, तो ये ऑनेस्ट पॉलिटिशियन है। और दूसरी तरफ किसका नाम लूं, बहुत सारे नाम है, एक आध नाम सजेस्ट कीजिए पॉलिटिशियन का, करप्ट पॉलिटिशियन, शरद पवार। शरद पवार भी 50 लाख रुपया लेगा, लेकिन 25 लाख घर में रखेगा, 25 लाख पार्टी को देगा। तो पैसे तो दोनों लेते हैं, एक आदमी सारा पार्टी को देता है, एक आदमी आधा पार्टी को देता है। दिस इज द डिफरेंस बिटवीन एन ऑनेस्ट पॉलिटिशियन एंड नॉट सो ऑनेस्ट पॉलिटिशियन। एंड ऑब्वियसली एज अ ब्रीड पॉलिटिशियन आर शॉर्ट साइटेड एंड ऑल दे आर वरीड अबाउट हाउ डू आई विन द नेक्स्ट इलेक्शन। अब देखिए 2019 तक नरेंद्र मोदी क्या क्या करते हैं नेक्स्ट इलेक्शन जीतने के लिए। ऑलरेडी उसने MSP बढ़ा दिया एग्रीकल्चर पे, बहुत कुछ करने वाले हैं। अब डोल्स देने पड़ेंगे आपको, फ्री ये देना, फ्री वो देना, सब लोग देते हैं। सो ऑल यू आर कंसर्न इज हाउ डू आई विन द नेक्स्ट इलेक्शन, हाउ डू आई कम टू पावर। द मिनट यू कम टू पावर यू वॉन्ट टू नो हाउ डू आई विन द नेक्स्ट इलेक्शन, आई नीड मनी, सो स्टार्ट डूइंग करप्शन, वोट बैंक पॉलिटिक्स, कॉम्युनल, कास्ट, मसल्स, मनी। और फिर ये अभी नया जानवर पैदा हुआ है, सोशल मीडिया, और इसके अंदर तो अभी गैंग बन गई है ट्रोल्स की।
बीजेपी के ट्रोल्स देखोगे तो अब थाउजेंड्स हो गए हैं, आपके देखोगे तो हंड्रेड्स में है, अब कांग्रेस के भी बनने लगे हैं वो भी हंड्रेड्स और थाउजेंड्स में है। कोई कुछ बोलता है गाली देना शुरू करो, उसको अटैक करो, तो इतना विशियस हो गया है कि पहले नॉर्मल लोग जो सोशल मीडिया में आते थे अपना व्यू रखते थे, मुझे लगता है कि इट इज़ वेरी डिफिकल्ट एंड स्पेशली फॉर वुमन टू पुट देयर व्यू ओपनली बिकॉज दे आर अटैक लाइक एनीथिंग। सो आई बिलीव दैट सोशल मीडिया विच वॉज सच अ पावरफुल मीडियम फॉर द नॉर्मल पीपल ऑफ दिस कंट्री और ऑफ द वर्ल्ड इज गेटिंग विशिएटेड बिकॉज ऑफ दिस ट्रोल्स। बट एक चीज मैं हूं, ये मुझे लग रहा था इंडियंस बाई रेस हैव नो ह्यूमर, पर अब सुबह उठ के मैं चार पांच ट्वीट्स, मुझे कुछ नाम मालूम है, दे आर रियली फनी। सो मुझे अभी लगने लगा है कि इट इज नॉट ट्रू कि इंडियंस डोंट हैव ह्यूमर, सम ऑफ देम हैव सम ग्रेट ह्यूमर। मूड एलिवेटर दे, एक आशुतोष करके है आम आदमी पार्टी का, वो एक ट्वीट करता है उसको कम से कम 300 जन गाली देते हैं और इतने फनी गाली देते हैं कि मेरा मूड कभी भी खराब होता है तो मैं आशुतोष के रिप्लाई देख लेता हूं। आप भी ट्राई कीजिए, उसको कलवा से लेके उसके क्या क्या बात करते हैं एंड वेरी फनी। तो एक मेरे लिए वो टीवी के बाद ये और एक एंटरटेनमेंट का साधन हो गया है। एंड वी कम टू सिविल सोसाइटी। सिविल सोसाइटी, आई वॉज पार्ट ऑफ सिविल सोसाइटी, आई वॉज लीडिंग द इंडिया अगेंस्ट करप्शन मूवमेंट, मैंने बहुत नजदीक से देखा है सिविल सोसाइटी। जैसे समाज में और सारे अंग में अंदर करप्शन हो गया है, उस तरह सिविल सोसाइटी में भी खूब करप्शन है। हम देखते हो एनजीओ है, एनजीओ है तो बहुत अच्छे लोग हैं, मुझे लगता है ये गलती नहीं करनी चाहिए। बहुत कम बच्चे हैं सिविल सोसाइटी मेंबर्स जो सच में ऑनेस्ट हैं, सच में कोई पर्पस से कर रहे हैं, या तो किसके वो किसने चढ़ाया हुआ है, किसने पैसे दिए हैं, या कोई अलग ही तरीके से चलता है। जैसे मैंने आरटीआई ड्राफ्ट किया था अन्ना हजारे के साथ, अब मैं सरकारी ऑफिस में जाता हूं तो मैं बोलता ही नहीं मैंने आरटीआई किया, क्योंकि आरटीआई इज द बिगेस्ट टूल ऑफ ब्लैकमेल। इतने सारे आरटीआई एक्टिविस्ट आ गए हैं जो सुबह से लग जाते हैं, यहां वहां डिटेल निकाल के फिर उसको शाम में जाके ब्लैकमेल करते हैं। अभी मेरे फ्रेंड की एक स्कूल थी, वो कैश डोनेशन लेता है, आई डोंट जस्टिफाई, तो एक आरटीआई एक्टिविस्ट ने किया, फिर वो उसने कितने लाखों रुपये मांगे फिर उसको देने पड़े, तो ये एक टूल बन गया है। मुझे लगता है ये सिविल सोसाइटी का बहुत मिसयूज हो रहा है। तो एक मैंने जो पिलर्स ऑफ डेमोक्रेसी के बारे में बात की और मुझे लग रहा है नाउ आई विल गो टू द नेक्स्ट फेज विच इज 2014 के बाद हाउ इज दिस गवर्नमेंट परफॉर्म्ड। फर्स्ट आई नीड टू पुट अ राइडर टू इट। आई डू नॉट बिलोंग टू एनी पोलिटिकल पार्टी एंड आई हैव नो इंटरेस्ट इन पॉलिटिक्स। आई हैव सीन पॉलिटिक्स फ्रॉम क्लोज बाय। इतना कोई बोलता है ना पॉलिटिक्स बहुत गंदा होता है, जिसने बोला उसको मैं कैपिटल में बोलता हूँ, पॉलिटिक्स से गंदी कोई चीज नहीं है। पहले बोलते थे हमारे यूथ पॉलिटिक्स में नहीं जाएंगे, पॉलिटिक्स बिगड़ जाएगा, अभी तो हमारे यूथ पॉलिटिक्स में गए तो यूथ बिगड़ जाएंगे, बिकॉज इट्स अ डिफरेंट बॉल गेम। आपको कॉम्पिटिटिव होना पड़ता है, उसको टांग खींचनी पड़ती है, तुम बाहर तो अब तुम्हारे दुश्मन से क्या लड़ो, सबसे बड़े दुश्मन तो तुम्हारे पार्टी के अंदर है। देयर इज अ मैक्सिम विच सेज कि इन पॉलिटिक्स योर बिगेस्ट फ्रेंड इज समबडी फ्रॉम द अदर पार्टी एंड योर बिगेस्ट एनिमी इज द पर्सन इन योर पार्टी, क्योंकि आपको उसको हरा के पोजीशन लेनी है, पोस्ट लेनी है। सो लेट अस जस्ट लुक एट, सो आई एम नॉट इन एनी पॉलिटिकल पार्टी, बट एज एन ऑब्जर्वर, एज एन इंटरेस्टेड ऑब्जर्वर इन द ग्रोथ ऑफ दिस नेशन, मैं इवेल्युएट कर रहा हूं मोदी गवर्नमेंट ने चार साल में क्या काम किया और उन्हें नेक्स्ट टाइम वोट करना चाहिए कि नहीं। आई विल गिव माई ऑनेस्ट व्यू, और मुझे लगता है बहुत सारे कहेंगे कि भाई मैं बायस्ड हूं, ये हूं, बट सो बी इट। When Modi came, it was assumed that this will be a suit-boot ki sarkar. But somewhere in the middle, after maybe a year and a half, usne gareebon ke upar zyada dhyan dena shuru kiya.
मोस्ट प्रॉब्ली बिकॉज के गरीब के पास से वोट ज्यादा आता है. लेकिन सूट बूट सरकार से अब फार्मर्स, अरे पुअरर सेक्शंस के बहुत सारे स्कीम्स होने लगे हैं. पर यहां पे दो उनकी बहुत शॉर्टफॉल हुई है, एक तो रूरल सेक्टर में, और फार्मर्स आर वेरी वेरी डिसअपॉइंटेड एंड वेरी अपसेट विथ दिस गवर्नमेंट, एंड जॉब क्रिएशन इज एट वेरी लो पॉइंट. डेवलपमेंट हैज टेकन प्लेस, आई वुड से अनप्रेसिडेंटेड. आई लुक्ड एट द नंबर्स, whether it is the highways, whether it is electrification, whether it is so many other work. So the development work that has taken place with this government has been very good. Law and order has been good, riots nahi hue hain. Pehle to aap yaad kijiye 2014 ke pehle thode thode samay mein bomb phutte the, Varanasi mein bomb, idhar bomb, udhar bomb. So in a way, I think law and order is something that is under control in the last 3 and 4 years. But the flash point of Kashmir still remains. अगर उन्होंने कश्मीर को हैंडल किया होता, पर वो नहीं कर पाए फॉर वेराइटी ऑफ रीजन, दे ट्राइड टू डू अ पार्टनरशिप विथ पीडीपी, बहुत कुछ हुआ, पर उसका अंडरलाइंग जो प्रॉब्लम है वो प्रॉब्लम जब तक सॉल्व नहीं करोगे, सुपरफिशियली आप कश्मीर को सॉल्व नहीं कर पाओगे. एंड नोबडी इज गोइंग टू द डीप रूट ऑफ व्हाट द कश्मीर इज एंड हाउ दे आर एलियनेटेड. खालिस्तानीज भी हमसे अलग थे ना, खालिस्तान को भी अपना एक स्टेट चाहिए था, हमने उसको टैकल किया ना. कश्मीर को भी आपको टैकल करना पड़ेगा, नेक्सलाइट्स को भी आपको टैकल करना पड़ेगा. वेरी लार्ज पोर्शन ऑफ दिस कंट्री इज बिकम रेड, और उसको पुलिस आर्मी मिलिट्री एक्शन से ये सॉल्व नहीं होने वाला है, ये इट विल जस्ट क्रिएट अटैक्स एंड काउंटर अटैक्स. इट हैज बीन वेरी सक्सेसफुल इन टैकलिंग द एनिमीज ऑफ दिस कंट्री. पाकिस्तान को काफ़ी अच्छे से हैंडल किया है, और चाइना को डोकलैम में बहुत ही सुंदर हैंडल किया. सो आई मस्ट गिव क्रेडिट टू. And geopolitically, I think we are doing very well. Across the globe, India's position has improved substantially. कहीं पे कुछ हो सकता है, but overall अगर आप देखें तो we have done well. We are considered as people to be reckoned with. We are considered as people to be asked and taken consideration. And very importantly, मुझे अगर आपको याद है, I mean some of you are young, you might not know, but हमारे यहाँ वो एक coupling होता था. इंडो पाक का ये है, इंडिया पाकिस्तान तो ऐसी कंट्री है, इंडिया पाकिस्तान, तो इंडिया और पाकिस्तान कपल्ड होते थे हमेशा. पहले के पिक्चर में वो मल्टी स्टारर में होता है ना, धर्मेंद्र जितेंद्र, ऐसा हमारे यहाँ भी वो कपल्ड होता था. बट अब वो डीकपल हो गया, कोई ये नहीं बोलता इंडिया पाकिस्तान, बोलता है इंडिया गुड कंट्री, पाकिस्तान टेररिस्ट कंट्री. सो दैट इज एन एक्स्ट्राऑर्डिनरी एक्सटर्नल अफेयर सक्सेस. हाउ डू यू डीकपल दिस फ्रॉम वन failed state to a very successful state and look at it differently. But the worst thing that has happened is that the social fabric of this country has been destroyed or in the process of being destroyed. Caste communal forces, every day ka jo sun rahe hain, wo cow ka lynching, ye wo, ye sab sunke ye lag raha hai ke this is an activity, kitna bhi hum development kar de lekin agar society ko aap hold karke nahi rakhoge, then this country can go in deep trouble. So now, battleground 2019. Am I going too long? Give me 5 minutes. अब north जो है यूपी बिहार, उसमें बीजेपी मार खाने वाली है, और बुआ और वो आ जाएगा अखिलेश साथ में, तो पक्का यहां भी जाएंगे, बिहार में भी जाएंगे. सो जहां पे सबसे ज्यादा सीट मिली थी वहां पे काफी रिड्यूस सीट्स हो जाएगी, लेकिन नॉर्थ ईस्ट में पहले कभी नहीं मिली थी वहां पे मिलेगी, ईस्ट में मिलेगी, लेकिन वेस्ट में देखना पड़ेगा, मध्य प्रदेश राजस्थान स्पेशली सेंट्रल और वेस्ट में नुकसान होने वाला है. ईस्ट में कोई खास फायदा नहीं होगा, साउथ में कोई फायदा नहीं होगा. तो क्या मोदी वापस आएगा? इट ऑल डिपेंड्स ऑन वॉट, ऑन एरिथमेटिक्स. आप किसके साथ टाई अप करते हो? बीजू पटनायक के साथ करोगे, डीएमके के साथ करोगे, मायावती के साथ कितना करोगे? सो अब यह पूरी गेम आएगी मैथमेटिक्स की, कौन क्या अलायंस करता है उसके बेसिस के ऊपर हमारा नेक्स्ट गवर्नमेंट होगा. तो बीजेपी के साथ हम क्या, अगर वो जीत के आते हैं तो व्हाट इज द एजेंडा दैट वी कैन एक्सपेक्ट आउट ऑफ इट?
could be an agenda of development, agenda of muscular actions, whether it is in Kashmir, whether against Pakistan or wherever, they will go very aggressively. Saffronization, caste communal tensions aur badhenge. Aur centralized power karne ke jo Narendra Modi ki style hai, usse institutions weaken hone lag jayenge. So this is what we can look for. Aur agar ye group jeet ke aaya, toh what is the agenda we can expect? I have no idea. So can India be a sone ki chidiya? There is a kam time hai, isliye main isko jyada elaborate nahi karunga, lekin, but these were the solutions that can bring India back. So electoral reforms, political reforms, what are the reforms and how it can be done? But ek main reforms ki baat karunga jarur, jisko humne attempt bhi kiya tha aam aadmi party ke samay, and which is that if one can win elections without money, muscles and divisive agenda, then the person who will come to power can also perform well. Good people can come into governance. He does not need to worry about getting those 9 crore rupees for the next election, because there is public, honest funding also. That's what we attempted. But somewhere along the way, I think we lost the plot. Or abhi, we are seeing how everything, we have lost all the states. Aam Aadmi Party has lost everywhere except Delhi. And we'll have to see what happens in Delhi. So what is the future of this country? One is, I think we should keep a balance. Hum log kya hota hai ki, main hamesha ye bolta hun, ye wo kutta hota hai na, jaise car aati hai uske piche daudta hai. थोड़ी देर तक दौड़ता है, उसके बाद वो गाड़ी आगे निकल जाती है, फिर वो वापस आता है, फिर दूसरी गाड़ी आती है, उसके पीछे दौड़ता है. कहीं ना कहीं हम भी वो कुत्ते जैसे हो गए हैं. एक ब्रेकिंग न्यूज पढ़ा के उसके पीछे, अरे ऐसा साला, दूसरे दिन दूसरा ब्रेकिंग न्यूज, तीसरे दिन तीसरा. यानी हम एवरी ब्रेकिंग न्यूज के पीछे इतना अपना इमोशनल ये सब कर देते हैं और बोला देश खत्म हो गया. हमारा 5000 साल पुराना देश है. ऐसे 1000 नरेंद्र मोदी, सोनिया गांधी, मनमोहन सिंह और राहुल गांधी आएंगे, इस देश को कुछ नहीं होने वाला. एंड वी विल गो बैक टू द ग्लोरी ऑफ दिस कंट्री. सिर्फ मुझे एक डर है, और ये डर आई थॉट आई विल शेयर विथ यू एट द एंड. मुझे ये डर है, ये फाइनल कह के आई विल एंड दिस, मैं जब अध्यात्म को देखता हूँ, मैं भगवत गीता पढ़ता हूँ, मैं ये हमारा इंडियन नॉलेज सिस्टम, योगा, आयुर्वेदा, ये सबको देखता हूँ, और मुझे लग रहा है कि ये यूनिक है. पूरी वर्ल्ड में ऐसा नॉलेज है ही नहीं. आज पूरी वर्ल्ड में मुझे स्वीडन से कोई मिला तो बोला योगा है ना, स्वीडिश है. मैं बोला इतना भी स्प्रेड हो गया कि इंडिया का है वो भी सब लोग भूल गए. सो इन अ वे योगा इज स्प्रेड सो मच, आयुर्वेदा विल स्प्रेड सो मच. Our Indian knowledge system of looking at things and a conflict resolving mechanism is such a brilliant thought process. Ye thought process ko governance se kya impact hoga? Ye communist paksh aa jayega to wo hamara thought process ko to satyanas kar dega. Jitne institutions hain jo hamare thought process ko aage leke ja rahe hain, usko destroy kar denge. So for me, I am only worried about that. बीजेपी आए, कांग्रेस आए, कम्युनिस्ट आए, लेकिन जो 5000 साल से हमारा जो नॉलेज है, क्या ये नॉलेज प्रमोट होगा, ये दबाया जाएगा? इसके ऊपर सोचने की बहुत जरूरत है, बिकॉज इट्स नॉट द फ्यूचर ऑफ अस और ऑफ आवर चिल्ड्रन, इट इज द फ्यूचर ऑफ द नेशन दैट इज वेरी वेरी वरीसेम. थैंक यू सो मच. Thank you so much, Mr. Mayank. Now I would like to call upon the stage Mr. Satya Brahma to present the memento as a token of appreciation. So, Mr. Mayank, can we please have you on stage? Token of appreciation. A big round of applause, ladies and gentlemen. This is for you.
Very good. You spoke good. Yeah, thank you. Thank you so much.